नमस्कार दोस्तों, वेलकम टू माई चैनल। आज आप लोगों से नलवा सन्स इन्वेस्टमेंट्स लिमिटेड शेयर के बारे में जानकारी लेकर आए हैं। शेयर अभी फिलहाल 6155 रुपीज़ में कंपनी ट्रेड करे। इस कंपनी में लास्ट ट्रेडिंग सेशन पर 2.12% का गिरावट देखने मिला था। लास्ट 5 डेज में 4.17% गिरावट। लास्ट 1 मंथ में 25% रिटर्न है। लास्ट 6 मंथ में 25% रिटर्न। लास्ट 1 ईयर में 82% का ग्रोथ। ठीक है, लास्ट 5 ईयर्स में देखें तो 1261% का ग्रोथ देखने के लिए मिला है दोस्तों। इस कंपनी भी 1999 में कंपनी मार्केट में लिस्टेड हुआ था। ठीक है, वहाँ से लेकर अब तक देख तो 13,700% का प्रॉफिट कंपनी जनरेट करके दिया है। इस कंपनी की मार्केट कैप दोस्तों 3,159 करोड़ की मार्केट कैप है। बुक वैल्यू रुपीज़ 33,545 रुपीज़। फेस वैल्यू रुपीज़ 10 रुपीज़ है। प्रॉफिट 2023 मार्च में 124 करोड़ का प्रॉफिट था। यहाँ से बढ़कर 2024 मार्च तक इस कंपनी का प्रॉफिट 76 करोड़ तक इस कंपनी का प्रॉफिट भी इनकम हो चुका है। इस कंपनी की इन्वेस्टर सबसे ज़्यादा निवेश किए प्रोमोटर्स है 55% है, FAS 5% है, DAS 0.05, पब्लिक लोग 39%। टोटल नंबर ऑफ शेयर होल्डर लोग 37,734 नंबर ऑफ शेयर होल्डर लोग इस कंपनी पर निवेश किया। ठीक है, आप लोग सोच कर निवेश कीजिए। हम तो वीडियो सिर्फ एजुकेशन पर्पज़ के लिए वीडियोस बनाता हूँ दोस्तों। थैंक यू, धन्यवाद।